I'm Rajni from Divine Energy Healing Powers. You're watching my YouTube channel Divine Energy Healing Powers. Thanks a lot, friends, for liking, sharing, subscribing, viewing my YouTube channel Divine Energy Healing Powers. Friends, चलिए आज मैं आपको रसम बनाना सिखाती हूँ. साउथ इंडियन फेमस डिश फॉर डाइजेशन, फॉर सर्दी, खांसी, जुकाम, पेट साफ करने का. ओके, तो हमें 2 टमाटर लेना है और कड़ी पत्ता ज़्यादा होना चाहिए और लहसुन. ओके, ये भी ज़्यादा होना चाहिए. 1 या 2 गांठ पूरी लहसुन की लीजिए. कड़ी पत्ता भी थोड़ा ज़्यादा लीजिए. फिर काला मिरी लेना है एंड जीरा लेना है और 2 टमाटर लेना है. इसका पेस्ट बना, पेस्ट नहीं, जाड़ा पेस्ट होगा. एकदम पतला पेस्ट नहीं बनाना है. ओके, थोड़ा जाड़ा पेस्ट बनाना है. और फिर इमली, टेमरिन को इस तरह से पानी में भिगा के रखना है और इसका पूरा जूस निकालना है. और जूस निकालने के बाद में पल्प के साथ इसको यूज़ करना है. तो ये जो हमने जाड़ा पेस्ट बनाया है, ये जाड़ा पेस्ट टेमरिन वाटर में हम मिक्स कर देंगे. ओके, और फिर एक अच्छा सा कोकोनट ऑयल में 4-5 लाल मिर्ची, कोकोनट ऑयल गरम करेंगे, 4-5 लाल मिर्ची, थोड़ा सा राइट थोड़ी सी लेनी है, राइट, और थोड़ा सा हींग. और इसका एक अच्छा तड़का बनाना है. और इस तड़के को वो टेमरिन वाटर और वो जो पेस्ट हमने बनाया था वो उसकी ग्रेवी अच्छे से बना के उसके अंदर तड़का देना है. थोड़ा सा हल्दी डालना है और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालना है. बहुत अच्छी चीज़ है रसम फॉर डाइजेशन, राइट. साउथ इंडियन फेमस डिश दिस इज. एंड फॉर सर्दी, खांसी, जुकाम, पेट साफ, राइट, इसके लिए ये रामबाण उपाय है. आप ज़रूर इसकी कोशिश कीजिए बनाने की एंड एंजॉय कीजिए. खट्टा मीठा तीखा बहुत अच्छा, जैसे ये सूप की तरह आप इसे पी सकते हैं, राइट. हाँ, अभी मैं बनाने वाली हूँ रसम, उसके साथ में बासा फिश फ्राई एंड राइस, साउथ इंडियन स्टाइल खाना. बाय. रसम एसिडिटी गैस के लिए भी है, राइट. स्टोमक के लिए है, हमारे पेट के लिए है. जितनी भी टॉक्सिन पड़ी हुई है, सड़ी हुई है पेट के अंदर, न जाने कितने कितने दिनों की, वो सारी रसम से साफ हो जाएगी. ये लैक्सेटिव भी है, राइट. अच्छे से पेट साफ हो जाएगा. रसम प्लीज़ बनाइए अपने घर परिवार के लिए. रसम तैयार हो गया. देखिए, आप इसे सूप की तरह भी पी सकते हैं या चावल पे, दाल की जगह पे चावल पे डाल के भी चावल के साथ खा सकते हैं, राइट. आप अगर चावल एंड फिश फ्राई एंड रसम मेरी फ्रेंड खान टीचर, उसने आज का ये रेसिपी बनाया है. मॉर्निंग में उसने मोरिंगा के पराठे बनाए थे, मोरिंगा ड्रम स्टिक की सब्जी बनाई थी एंड मोरिंगा का पत्तों की भाजी बनाई थी. क्या टेस्टी थी. मैंने वीडियो डाला है, आप वो देख सकते हैं. एंड अभी मेरी फ्रेंड खान टीचर ने ये लवली डिलीशियस रसम बनाया है. टेस्ट ऑफ साउथ इंडिया. फिश फ्राई, रसम एंड राइस और साथ में साउथ इंडियन पापड़, राइट. सांबर का आपको साउथ इंडियन पापड़. आज मैं सुबह से साउथ इंडियन फूड खा रही हूँ. मोरिंगा भी साउथ इंडिया में बहुत बनाते हैं, राइट. रसम उनका फेमस डिश होता है एंड गर्मी भी उड़न छू हो गई है. थैंक यू. बाय. हाय फ्रेंड्स, आई एम रजनी from Divine Energy Healing Powers.
Friends, thank you for liking, sharing, subscribing, viewing, watching my YouTube channel Divine Energy Healing Powers. Friends, also follow me on Instagram and Facebook. Thank you so much, friends.